देखिए, गाड़ी चलाते हुए यदि आपकी गाड़ी के अंदर काफ़ी नॉइस आ रही है और जैसे सारे शीशे बंद करने के बाद में भी आपकी गाड़ी के अंदर नॉइस आ रही है, बाहर के हॉर्न वगैरह, साउंड वगैरह, काफ़ी शोर शराबा अंदर की तरफ सुनाई दे रहा है गाड़ी के अंदर, यदि सारे शीशे बंद करने के बाद में भी ये सिचुएशन आ रही है, तो आपके पास एक सबसे अच्छा मेथड है कि आप अपनी गाड़ी के अंदर डैम्पिंग करवा लीजिए। डैम्पिंग करवाने के बाद में आपकी गाड़ी के अंदर 90% नॉइस कम हो जाएगा और आपको काफ़ी डिस्टरबेंस भी नहीं होगा। तो सबसे अच्छा एक ऑप्शन है, सारी चारों गेटों के अंदर डैम्पिंग करवा लीजिए, डिग्गी में भी डैम्पिंग करा लीजिए। ज़्यादा कॉस्ट नहीं आती है, ज़्यादा कॉस्ट नहीं आती है। डैम्पिंग की बात है, वैरायटी के ऊपर बात होती है कि कौन सी कितनी कॉस्टली है, ज़्यादा महंगी नहीं है। तो आप डैम्पिंग करा लीजिए, सबसे अच्छा सॉल्यूशन इसका ये है। तो वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर देना।